वो नहीं सोच रहा हमारे माँ बाप कितनी मेहनत से कमा रहे हैं, दूध दही सब कुछ खिला रहे हैं और हम नाली में बहा रहे हैं। आप ये क्या ज्ञान की बातें कर रहे हैं, थोड़ा स्पष्ट बताइए चाचा। 424 बाथरूम में गया था पेशाब करने और साले दब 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 मार दी वहां जाके। तू बहन के लोड़े अंतर्यामी है या कैमरा लगा रखा है तूने बाथरूम में? दब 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 दबदबा बनाया रखा है हमने, ना कि मुट्ठी मारी है। और चल, कल को अगर मुट्ठी मार दिली तो क्या कर लेगा तू? धारा 1061-62 के तहत कानूनी कार्रवाई करवाएगा मादरचोद।